अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सोनिया यूसुफ और आज मैं आई हूं डॉक्टर उमर के पास अपने पैरों का ट्रीटमेंट करवाने। बेसिकली मैं एक मॉडल हूं, तो मॉडलिंग में तो आपको पता है कि खड़े रहने का ज़्यादातर काम होता है, तो उसकी वजह से मेरे पैरों में शदीद पेन होता था। किसी ने मुझे रिकमेंड किया कि डॉक्टर उमर से जाकर अपने ट्रीटमेंट करवाओ। आपका नाम? मेरा नाम सोनिया। जी सोनिया, क्या बताएं, क्या प्रॉब्लम है आपका? मेरा शूट का काम है ना, तो इसकी वजह से मेरी ये जो पेन है ना, मेरी इस तरफ से बहुत पेन होता है शदीद। आधा घंटा भी मैं खड़ी हो जाऊंगी तो भी मेरे बहुत शदीद पेन होता है। ठीक है, सिर्फ इसी एक एक्टिविटी से बढ़ता है पेन या किसी और वक्त भी आपको ऐसा लगता है? सुबह कैसा होता है जब आप सो के उठती हैं? सुबह नॉर्मल होता है। पहला स्टेप पेनफुल तो नहीं होता? नहीं। वॉक से होता है कि आप आधा पौन घंटा एक ही घूमने चल रहे हैं? वॉक से भी होता है और ज्यादातर हील से होता है। हील पहनती हैं आप? कितना फ्रीक्वेंटली? शूट के दौरान ही पहनती हूँ। ठीक है, उसके अलावा नहीं? और जब हील पहन लेती हैं आप, उसके बाद जब पेन आपका ट्रिगर करता है तो वो कितनी देर तक जाता है फिर? जब तक मैं टैबलेट यूज ना करूँ। आप जरा खड़े हो नीचे फ्लोर पे, इस तरह से जरा इस पोजीशन में खड़ी हो थोड़ी देर के लिए। पेन आ रहा है? नहीं नहीं आ रहा है? ठीक है, यहाँ पे आ जाए। ठीक है, स्ट्रेट कीजिएगा, स्ट्रेट। ये स्ट्रेच दे दो। तो आपको पेन आ रहा है? ये जी है ना? ठीक है। अच्छा, अगर ये स्ट्रेच में दे रहा हूँ, ये गुड, यही है? हाँ। ठीक है, इसको जरा सा बैंड करके रखिएगा। ये देखें, ये रहा, ये जी ये इस टांग को बिल्कुल सीधा ऊपर उठाइएगा, स्ट्रेट, यहीं पे होल्ड करें। अब बताएं नाउ, ये जो काफ मसल्स में आपको पेन आ रहा है ना, इसकी जो वजह है, रीजन है कि आपका जो हील का इस्तेमाल है बहुत ज़्यादा, ठीक है? क्योंकि हमारी पूरी बॉडी की जो बायोमैकेनिक्स है वो हमारे फीट के ऊपर डिपेंडेंट है। हमारा फुटवेयर किस तरह का है उसके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है? आप जिस तरह से आपने बताया कि मैं हील बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ, तो हील पहनने की वजह से सारा दिन जब तक आपने हील पहनी है उसमें आप एक्टिविटीज़ कर रही हैं, आपका जो काफ मसल है वो स्ट्रेन में, उस स्ट्रेस में, तो स्ट्रेस कंटिन्यूस जब डेली बेसिस पे आप उसको स्ट्रेस आउट करती रहती हैं तो वो फिर स्ट्रेन में कन्वर्ट होता है और फिर वो स्पाज़म में। तो इस वजह से काफ मसल बहुत स्टिफ हैं, उसमें नॉट्स बनी हुई हैं। नंबर 1 हमें उस पर काम करना है, ठीक है? उस पर हम अपने ट्रीटमेंट अप्रोच के साथ जाते हैं, हम ब्राइन हेडलिंग करते हैं मसल को रिलीज करने के लिए, ठीक है? मसल्स को रिलीज करने के बाद फिर मैं आपकी ओवरऑल एक पूरी अलाइनमेंट और एडजस्टमेंट करूंगा, ठीक है? क्योंकि हील के इस्तेमाल की वजह से आपकी पूरी बॉडी मिसअलाइन होगी, ठीक है ना? गलत जूता इस्तेमाल करने से हमारा पूरा जो बॉडी का स्ट्रक्चर है बायोमैकेनिकली वो डिस्टर्ब हो जाता है, तो हमें उस बायोमैकेनिक्स को वापस रिस्टोर करना है अपनी नॉर्मल, ठीक है? तो अभी ट्रीटमेंट शुरू करते हैं। पहले मैं काफ मसल्स में नीडलिंग करूंगा और उसके बाद एडजस्टमेंट, ठीक है? आज हम एक सेशन करेंगे, फिर मैं आपको 3 दिन के बाद फॉलोअप पे बुलाऊंगा। तो जब आप फॉलोअप पे आएंगे दोबारा मेरे पास, तो आज के ट्रीटमेंट का जो भी रिजल्ट होगा वो सामने होगा, और सेकेंड विजिट पे हम डिसाइड करेंगे कि हमें मजीद सेशंस की नीड है या नहीं, ठीक है? इस दौरान घर के लिए मैं आपको कुछ एक्सरसाइज समझाऊंगा जो आपने फॉलो करनी है, ठीक है? और हील का इस्तेमाल आपने कम से कम करना है। ये पेन है सोनिया, ये अच्छा ये बताएं मुझे, ये अंदर की तरफ ज्यादा है ना? जी। इस तरफ इतना नहीं है, आउटर साइड पे। आप ये देखें, ये भी, और मुझे आपकी ये जो राइट है इसमें ज्यादा मसला लग रहा है, राइट में। ये देखें, दोनों में ये देखें, ये हाँ, ये इनर साइड पे ज्यादा पेन है जी। ये इस तरफ देखें ना, ये नहीं, इस तरफ नहीं है, इस तरफ कम है ना जी। राइट ज्यादा अफेक्टेड आपका ये जी। ये सोनिया पॉइंट्स में नीडलिंग करने लगा हूं, ठीक है? बॉडी को बिल्कुल रिलैक्स रखिएगा, मूव नहीं करना, इसमें पेन नहीं होगा आपको। रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स।
अब फील करो, देखो अब वही पॉइंट जिसको मैं पहले दबा रहा था, आपको पेन हो रहा था, अब देखें अब मैं उसको प्रेशर दे रहा हूँ, कैसे नहीं हो रहा ना। बस तो ये इधर का पेन जो होता है वो टेम्परेरी होता है, लेकिन जो आपका परमानेंट पेन था उसको वो खत्म कर देती है। You can it, sorry. Relax, relax. Relax करें, relax करें. ठीक है. Loose. Yes. You करें. Loose छोड़ें. So you करें. अपने नेक को लेफ्ट साइड टर्न करके देखो, अब जरा गर्दन हल्की महसूस हो रही है ना। डॉक्टर उमर ने मेरा बहुत अच्छा ट्रीटमेंट किया, मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ। तो मैं आप सबको भी रिकमेंड करती हूँ कि आएँ डॉक्टर उमर से अपना ट्रीटमेंट करवाएं।